दोस्तों, अक्सर खाते वक्त या फिर कुछ तीखा खाने पर हिचकी आने लगती है। कुछ लोगों का कहना है कि हिचकी आने का मतलब होता है कि कोई आपको याद कर रहा है। हालांकि ये सब सिर्फ कहने की बात है, विज्ञान इन बातों को नहीं मानता है। हिचकी आने की कहानी शुरू होती है शरीर के सबसे निचले हिस्से डायफ्राम से। हमारे बॉडी में फेफड़े और पेट के बीच में गुंबद जैसे आकार की मांसपेशियां होती हैं। आमतौर पर जब हम सांस लेते हैं तो डायफ्राम इन मांसपेशियों को नीचे की ओर खींचता है और सांस छोड़ने के दौरान ये वापस से आराम की स्थिति में आ जाता है। डायफ्राम में कोई दिक्कत होने पर इसमें ऐंठन होने लगती है और अचानक से हवा गले में रुकने लगती है। इससे आवाज निकलने में अड़चन आने लगती है। वोकल कॉर्ड में अचानक आने वाली इस अड़चन की वजह से हिचकी आवाज आती है।